अगर आप भी रोजा खजूर से खोलते हैं तो समझ लीजिए आप सच में खुशकिस्मत हैं, क्योंकि इस छोटे से फल में ऐसे जबरदस्त फायदे छुपे हैं कि साइंस भी हैरान है। और यही वजह है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी रोजा खजूर से ही इफ्तार फरमाया करते थे। खजूर रोजा खोलते ही जिस्म को तुरंत एनर्जी देता है, दिल को मजबूत रखने में मदद करता है और हार्ट अटैक के खतरे को कम कर सकता है। खजूर खाने से दिमाग तेज होता है और जिस्मानी ताकत बढ़ती है। पेट से जुड़ी कई परेशानियों में राहत मिलती है और प्रेग्नेंट औरतों के लिए ये एक बड़ी नेमत है। खजूर में फाइबर और विटामिन A, B, C मौजूद होते हैं जो आपको फिट और एक्टिव रखते हैं, इसलिए रोजा खजूर से ही खोलें।